हे गाइस, मेरा भी नवीन आप देखें नवीन टेक्निकल जोन। तो गाइस आज हम बात करेंगे रेडमी 10A स्पोर्ट के बारे में। गाइस आज का हमारा टॉपिक है कीबोर्ड साउंड सेटिंग्स, हाउ टू इनेबल एंड डिसेबल कीबोर्ड साउंड। तो गाइस अगर आप अपने फ़ोन में कीबोर्ड साउंड को इनेबल एंड डिसेबल करना चाहते तो गाइस यह वीडियो को आखिरी तक देखिए एंड समझिए। एंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो आप सेटिंग्स ओपन कर लीजिएगा एंड यहाँ पे आपको नीचे में देखिए एडिशनल सेटिंग्स पे क्लिक कर लीजिएगा एंड यहाँ पे आप देखिए लैंग्वेज एंड इनपुट पे क्लिक कर लीजिएगा। तो यहाँ पे आपको देखिए मैनेज कीबोर्ड पे क्लिक कर लीजिएगा एंड यहाँ पे आपको देखिए जीबोर्ड पे क्लिक कर लीजिएगा एंड यहाँ पे आपको देखिए फ्रीक्वेंसीज पे क्लिक कर लीजिएगा। तो यहाँ पे आपको नीचे में देखिए साउंड ऑन की प्रेस ऑप्शन दिया आता है, तो आप इसे ऑन कर लीजिएगा। तो गाइस जैसा आप इसे ऑन करेंगे तो आपके फ़ोन में कीबोर्ड साउंड इनेबल हो जाएगा। एंड अगर आप अपने फ़ोन में कीबोर्ड साउंड को डिसेबल करना चाहते तो इस स्टेप से देखिए आप कीबोर्ड साउंड को डिसेबल भी कर सकते। तो गाइस यह था आज का हमारा टॉपिक। उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद होगी। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू।